हेलो दोस्त। आरआरबी एनटीपीसी का साइको टेस्ट आज ख़त्म हो गया है। अब टाइपिंग टेस्ट का बारी है, जिसका एग्ज़ाम रक्षाबंधन या 12/8/2022 को निर्धारित है। स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी जारी हो गया है। साइको टेस्ट में हमने पिछले वीडियो में बात किया था, कुछ मिस्टेक हुआ है लोगों को, जिसके कारण से कुछ नंबर कम आएंगे। हालांकि ओवरऑल पे अगर कहें तो सबके कम आएंगे नंबर, वो पिछला वीडियो में बात किए थे। अब यहाँ पे बात करने वाले हैं टाइपिंग स्किल टेस्ट के बारे में, जिसमें स्पेशल इंस्ट्रक्शन में कुछ लोगों का, मैं कहूँगा कुछ लोग नहीं, बहुत बड़े बड़े चैनल, क्यों बोले हाफ मिस्टेक ख़त्म कर दिया गया है, रेलवे एम्प्लाई ने बताया है। तो देखिए, ये एम्प्लाई ले ही नहीं रहा है एग्ज़ाम, ना कोई बड़े यूट्यूबर ले रहा है, ना छोटा यूट्यूबर इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। एग्ज़ाम तो ले रहा है टीसीएस, और टीसीएस को जो बताया जाएगा वही करेगा, और उसमें पैटर्न नहीं चेंज हुआ है, हाफ मिस्टेक रहेगा, ये क्लियर किया गया है। साथ में और क्या क्या किया गया है, विद्यार्थी के लिए कैसे लाभदायक होगा स्पेशल नोटिस, इसके बारे में बात करेंगे जो डिटेल में दिया हुआ है। तो कहाँ चलेंगे, सबसे पहले इसको जानने के लिए चलेंगे अपने वेबसाइट पे www.railwaylifeLP.com पे, क्योंकि यहाँ पे हमने कंपोजिट इन्फॉर्मेशन रखे हैं, तो सारा जगह का डाटा एक जगह हमें मिल जाएगा। फिर वेबसाइट पे 1 मिनट पहले इसको डिलीट हटा ले, पहले यहाँ से ले ले, 1 मिनट थोड़ा सा वेट कीजिएगा यहाँ से। तो सबसे पहले www.railwaylife.com पे एक जगह, क्योंकि 2-3 इन्फॉर्मेशन अगर देना होता है तो मुझे बार बार चेंज नहीं करना पड़े, तो यहाँ पे हमने ये डाल रखा है आपको यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट का स्पेशल इंस्ट्रक्शन और कौन कौन से पोस्टों का टाइपिंग है। तो यहाँ पे देखिए, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिंग, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइम कीपर, ये सारे लेवल 5 के हैं। और इधर जूनियर टाइम कीपर, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये लेवल 2 के हैं। यानी 6 टाइप के पोस्ट हैं जिनके लिए टाइपिंग टेस्ट है, जिसका डेट आपको पता ही है, 12 अगस्त को होगा। उसके बारे में मैं यहाँ बात कर रहे हैं। और 12 अगस्त के जो बात होगा टाइपिंग स्किल टेस्ट का, जिसमें फुल मिस्टेक, हाफ मिस्टेक, स्टॉक, फ़ॉन्ट, टाइम लिमिट और कैसे अपना स्पीड बढ़ाएं, 30 से ज़्यादा स्पीड कैसे बढ़ाएं, उसके लिए भी यहाँ बात है। तो 30 देखिए, 30 एक सांकेतिक लाइन है, लेकिन इस सांकेतिक लाइन को कोई सही तरीके से नहीं समझा रहा है। समझाने का मतलब ये है कि कुछ लोग अपने फार्मूले से लगाते हैं, कुछ लोग रेलवे के फार्मूले से लगाते हैं, कोई लोग वर्ड को काउंट करने में गड़बड़ करते हैं। इसलिए आप केवल स्पीड बढ़ाते रहिए, उससे आपका काम हो जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे बंगलौर पे आएंगे, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। यहाँ बंगलौर पे इस वाले सेक्शन में बार बार अपडेट हो रहा है, तो थोड़ा टाइम लगेगा। मैंने यहीं पे दे दिया है, यहाँ से या तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए या आरआरबी बंगलौर से डाउनलोड कर लीजिए। जिसमें रिफ्रेश होगा तो यहाँ पे रिफ्रेश होने के बाद एक बार ऐसा भी समय आएगा जिसमें एनटीपीसी का आप स्पेशल इंस्ट्रक्शन होगा। तो हम वेट नहीं करते हैं, आप जाके देख लीजिएगा, यहाँ पे चैनल में बता दिया हूँ। अब इस पर हमारे पास जो डाटा है उसकी बात कर लेते हैं एक बार कि क्या है ये डाटा। यहाँ पे नोटिस में सबसे पहले ये लिखा है कि आपका स्पेशल इंस्ट्रक्शन है। इससे मतलब है कि आपके इसके बाद कोई इंस्ट्रक्शन नहीं आएगा जनरली, जब तक कोई बदलाव नहीं होगा। आज है तारीख 30 जुलाई और 12 अगस्त का आपका एग्ज़ाम है, जिसमें बोला गया है कि 300 वर्ड आपका इंग्लिश में और 250 वर्ड हिंदी में दिया जाएगा। यहाँ पे मिनिमम इतना तो टाइप करना ही है इवोल्यूशन के लिए। एरर की बाद में बात होगी, पहले इतना टाइप आपको करना पड़ेगा 10 मिनट में। टाइम को लिमिट इन्होंने 3 तरीके से कर दिया है। टाइम लिमिट 3 तरीके का है। पहले आपको प्रैक्टिस करने के लिए 1 मिनट देंगे, वार्म अप होने के लिए। फिर आपको टाइम देंगे 30 सेकंड का, आपको थोड़ा ब्रेक के लिए, और उसके बाद 10 मिनट का जो टाइम होगा आपका टाइपिंग टेस्ट का टाइम होगा, और इसी 10 मिनट का आपको काउंट किया जाएगा, इवोल्यूशन किया जाएगा। इसके लिए भी इन्होंने जो इसेंशियल है, जो पहले ही आप जानते थे हिंदी इंग्लिश में ही हो सकता है, उसके साथ आपका जो हिंदी का लैंग्वेज होगा, इंग्लिश का लैंग्वेज होगा, वो दिया हुआ रहेगा। इंग्लिश विल बी टाइपिंग लैंग्वेज दो यू हैव नॉट एक्सरसाइज, जिन्होंने ऑप्शन नहीं दिया है उसके लिए है। साथ में जो ऑप्टेड किया है हिंदी के लिए, उनके लिए कौन सा रहेगा, कुर्तीदेव और मंगल फॉन्ट रहेगा। बस इसी पे कुर्तीदेव या मंगल फॉन्ट पे काम करना है आपको। उसके बाद आपका स्पीड कैलकुलेशन के लिए देखिए, चौथे नंबर पे नोटिस में आपको क्लियर लिखा है स्पीड कैलकुलेशन कैसे होगा। आपने जो 10 मिनट में तीसरे टाइप का ये वाला टेस्ट दिया, इसका काउंट होगा। और ये 10 मिनट में आपको ध्यान देना है कि आपको 10 मिनट में 300 और 250 इंग्लिश में और हिंदी में ये टाइप करना मस्त है, इसके बिना नहीं चलेगा। ये अगर आपने टाइप नहीं किया तो आपका चेक ही नहीं होगा।
अब इसके लिए पैप्सेब में 5% मिस्टेक पहले जैसे बोला गया था वैसा आपको इग्नोर किया जाएगा, यानी जितने भी 5% बनते हैं, 300 वर्ड है तो 300 वर्ड में 5% 15, आपको 15 गलतियां माफ़ कर दी जाएगी। 15 गलती होगी, कोई दिक्कत नहीं है, 300 वर्ड टाइप कर लिए। लेकिन आपके जैसे ही 16 गलती होगा तो आपको टाइप करने वाला ये संख्या, ये 300 वर्ड और हिंदी में 250, 400 तक ले जाना पड़ेगा। इधर आपको 250 से 300, 320 तक ले जाना पड़ेगा, जिससे आपकी जो एरर हो वो उसमें ख़त्म हो जाए, निगलेक्ट हो जाए। कुछ लोगों ने बोला था हाफ मिस्टेक नहीं होगा, सेम से लिखा है हाफ मिस्टेक डिवाइडेड बाई 2, और फुल मिस्टेक जितना होगा वो फुल मिस्टेक तो काउंट किया जाएगा। हाफ मिस्टेक के बारे में हमने पिछला वीडियो बना दिया है, 2 दिन पहले मेरे चैनल पे जाइएगा, उस पर हाफ मिस्टेक किस टाइप के एरर को मानेगा, फुल मिस्टेक के किस में होगा। तो एक बार शॉर्ट स्नैप आपको दिला देते हैं हाफ मिस्टेक। तो यहाँ पे एसएससी से स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक ले लिया है, दोनों रेलवे का मैच करता है, मैंने मैच कर लिया है। इसमें अगर आपने कोई ओमिशन वर्ड कर दिया उसके लिए आपको फुल मिस्टेक होगा। आपने रॉन्ग फिगर या रॉन्ग चीज़ लिख दिया उसके लिए ट्रांसपोजिशन एरर कर दिया, वो आपको फुल मिस्टेक होगा। आपका वर्ड फिगर में नहीं पाउंड है, यानी लिखा हुआ कैट है, आपने लिख दिया इसके जगह पे कैट पे कोट, वो है नहीं, आपने लिख दिया, इसको फुल मिस्टेक मानेगा। उसके बाद स्पेलिंग एरर, रिपीटेशन, एडिशन, ओमिशन, ये सब ये सारे चीज़ों को आपको फुल एरर माना जाएगा। उसके बाद रिपीटेशन ऑफ वर्ड, कैट एक बार लिखा हुआ है, आपने एक बार और लिख दिया कैट, 2 बार, ये माना जाएगा। आई सेल ग्रेटफुल के बगैर पे उसको रिपीट कर दिया, 2 बार लिख दिया, और आपने एक चीज़ का और कर लिया इनकम्प्लीट वर्ड, इसको भी फुल माना जाएगा। यानी 6 टाइप के फुल एरर है। हाफ एरर क्या क्या है? पहला आपका स्पेसिंग एरर, एक स्पेस के जगह पे 2 दे दिया, नहीं दिया, ये हाफ मिस्टेक में मानेगा। जैसे लिखा आई होप, आपने यहाँ पे 1 देना था, 1 दिया, सही है, 2 दिया, हाफ एरर होगा, नहीं दिया, हाफ एरर होगा। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, सी ऐसा छोटा लिखा है, आपने सी बड़ा लिख दिया, सी छोटा लिखा है, आपने सी बड़ा लिख दिया, ए बड़ा लिखा हुआ है, आपने ए छोटा लिख दिया, आपका हाफ एरर है। उसके बाद पंक्चुएशन, जो पंक्चुएशन होता है उसके जगह पे देने में आपने गलत तरीके से दे दिया या नहीं दिया, वो हाफ एरर है। ट्रांसपोजिशन एरर, देखिए ट्रांसपोजिशन आई होप आई, यहाँ पे लिख दिया आई होप को होप आई, ये भी आपका हाफ एरर है। अब यहाँ पे देखिए ट्रांसपोजिशन का एक और है, ट्रांसपोजिशन ऑफ वर्ड आपको फुल एरर में है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, लेकिन ट्रांसपोजिशन ऑफ पूरी सेंटेंस, उसकी सेंटेंस को ही चेंज कर दिए तब आपको हाफ एरर में हो जाएगा। मतलब टाइप आपने सही किया है, इधर को उधर कर दिया, लेकिन वर्ड आपने ट्रांसपोजिट कर दिया, जैसे होप के जगह पे आप लिख देते हैप, तब आपको ये फुल एरर में चला जाता। उसके बाद आपका पैराग्राफिक एरर, पैराग्राफ में ज़्यादा जगह छोड़ दिया। उसके बाद आपका पैराग्राफ में भी बहुत सारा है, मैनुअल स्पेसिंग छोड़ दिया, आपका बिना स्पेसिंग हुआ, वगैरह वगैरह, ये सब आपके किस में आएंगे, ये सारे हाफ एरर में आएंगे। तो ये तो आपको क्लियर हो गया। अब ये सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद आपको क्या लगता है, जो लोग सही बता रहे थे वो भी गलत साबित हो जाते हैं, जो गलत बता रहे थे वही सभी साबित हो जाते हैं। कोई बात नहीं, ये कंपटीशन है, कंपटीशन में सब चलते हैं। अब आपने देख लिया यहाँ पे फुल मिस्टेक, हाफ मिस्टेक दोनों आ गए। अब हाफ मिस्टेक करने से आपको बेनिफिट ये है कि आपने 10 मिस्टेक किया तो आपको 5 ही काउंट होगा, और एक्चुअल में फुल मिस्टेक अगर 10 है और ये 5 है तो आपके 10, 5, 15 हो जाएंगे, टोटल मिस्टेक 15 ही माना जाएगा। उसके बाद आपका मिस्टेक का कैलकुलेशन वो जान ही गए थे, कल ही हमने देख लिया था। फाइनल में से आपको जितना आपने मिस्टेक किया है उसमें से 5% इग्नोर करके फाइनल मिस्टेक माना जाएगा, जिसका एग्जाम्पल नीचे दिया होगा इसी में। उसके बाद आपका टोटल टाइपिंग स्पीड के लिए वही फार्मूला जो पहले भी देख रखे हैं, कितना आपने टाइप किया। तो कुछ लोग कहते हैं मैं तो 300 ही करूँगा, मैं तो कर रहा हूँ 400 कीजिए ना, टाइपिंग वर्ड आपका ज़्यादा हो जाएगा, कुछ एरर भी रहेगा तो भूल जाएगा। तो देखिए इसने कैंडिडेट ने 400 वर्ड टाइप कर दिया है। उसके बाद फाइनल मिस्टेक के टर्म में इसको कैलकुलेशन किया तो इसके फाइनल मिस्टेक कितने हैं, 10 माना है। तो 10 के 10 माइनस हो गया, यानी 400 वर्ड टाइप किया, 10 माइनस किया, फाइनल मिस्टेक मतलब हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक घटाने के बाद, तभी इसके यानी टोटल कैंडिडेट ने 10 ये और 15 वो कितने मिस्टेक कर दिया, तो ये कह सकते हैं 25 कर दिया। अगर ये 15 पे 400 वर्ड पे काउंट करेगा
तब तो 400 पे 20 हो जाना चाहिए, और 30 मिस्टेक किया तभी इसका कैलकुलेशन हो रहा है। यानी मैं तो कहूँ कि आप ज़्यादा टाइप करेंगे तो आपके लिए बेनिफिट है, और ज़्यादा टाइप करें कम गलती करें आपके लिए बेनिफिट है। चलिए, इसके बाद आपके बाद कुछ लिखा हुआ है हिंदी के लिए आपको 25 वर्ड पर मिनट करना है। बाकी आपका हमेशा अलर्ट रहना है एग्ज़ाम में, जैसा कि साइको टेस्ट में चेंज हो गया ऐसा कुछ माइनर चेंज तो ना हो। हालांकि टाइपिंग स्किल टेस्ट में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगा, लेकिन माइनर चेंज आपको होना चाहिए। क्योंकि ध्यान दीजिएगा, इधर मैं लिखूँ साइको टेस्ट और इधर लिखूँ टाइपिंग टेस्ट। साइको टेस्ट आपकी अलर्टनेस का चेक है, आप कितना अलर्ट है, अपने कितने माइंड को यूज करते हैं और कितने आपकी स्किल अच्छा है, इसके बारे में टेस्ट है। क्योंकि ये जॉब यही है। लेकिन टाइपिंग टेस्ट ये जॉब नहीं है कि आप कितना अलर्ट है। आप आंख बंद करके टाइप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कहीं कोई टिकट कटाया, टिकट के जगह पे धनबाद से दिल्ली आना था, और धनबाद से दिल्ली आने के जगह पे आपने इसको धनबाद से देहरादून कर दिया, ये गलती है। यानी टाइपिंग टेस्ट में आपको गलती नहीं करना है। आप जितना आंख बंद करके टाइप कर लें, कीबोर्ड याद करके टाइप कर लें, कीबोर्ड तोड़ के टाइप कर लें, कैसे भी कर लें, लेकिन गलत ना टाइप करें, ये इसका टेस्ट है। यानी साइको टेस्ट में आपको हमेशा रेलवे चेक करता है आपकी चेंज करके, पैटर्न चेंज करके कि आप कितने अलर्ट हैं। और यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट में आपसे ये चेक करेगा कि आपकी जो पैसेज होगी वो पैसेज को किस तरह से आप समझ सकते हैं, कितनी गलतियाँ कर सकते हैं, पैसेज में डिफ़िकल्ट वर्ड को कैसे आप याद करके टाइप करेंगे, और कैसे कैसे आपकी कीवर्ड का एक की ए के पास मिले तो एक क्यू के पास मिले, एक पी का मिले, ये ऐसे आप कैसे इसको उंगलियों से नचा सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।